पाकिस्तान रेलवे पुलिस का ट्रेनों पर पथराव करने वाले अफराद के खिलाफ सख्त एक्शन लेने का फैसला। एसपी ऑफिस रेलवे लाहौर में ट्रेनों पर पथराव के हवाले से अहम मीटिंग। एसपी रेलवे लाहौर मलिक मोहम्मद अतीक की तमाम एसएचओज और यूनिट इंचार्ज को सख्त हदायत। चलती ट्रेन पर पथराव और ट्रेस पासिंग करने वालों के खिलाफ भरपूर कार्रवाई की जाए। एसपी रेलवे मलिक अतीक। ख़ास तौर पर जिस स्पीड से हमारी ट्रेन जाती है उसी स्पीड से वो पत्थर किसी मुसाफिर को लगता है और हमारा मुसाफिर शदीद ज़ख्मी हो जाता है। मैं अपने सुनने वालों से ये गुजारिश करूँगा कि बराए मेहरबानी अपने बच्चों को ख़ास तौर पे इस यार्ड में आने से मना करें और वो ताकि वो किसी किस्म का पत्थर किसी ट्रेन को ना मारे। और दूसरा ये कि जब वो यार्ड में खेलते हैं तो किसी ट्रेन के नीचे आने का भी ख़तरा मौजूद है। तो अपने बच्चों की हिफाजत करें और अपने बच्चों को गाइड करें और उन्हें रेलवे यार्ड से मना करें। मैं यहाँ बताना ज़रूरी समझता हूँ कि अगर किसी बच्चे ने रेलवे ट्रेन पे पत्थर या स्टोनिंग की तो उसके ख़िलाफ़ दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज किया जाता है। अपने बच्चों को इस जुर्म से बचाएं और अपने बच्चों को मना करें ताकि रेलवे के मुसाफिरान महफूज तरीके से अपनी मंजिल मकसूद तक पहुँच चुकें। शुक्रिया।